महिषालेख योजना जो है हमारा सीनियर लीडर एमएलसी फॉर्मर मिनिस्टर तो गन्ने को हमारा सपोर्टिंग प्राइस कितना देता है हाँ एश करते रुपए बर्थडे तीन सौ रुपए स्टेट कॉर्पोरेशन देके आ अभी कल कर तो करके साहब ने बता रहा था यहां पे एमएसपी चार हजार आठ सौ होने के बाद तो और तूर दाल, और दूसरा एक वो माथोपुर में बोल रहा था लोग तो वो एमएसपी भी नहीं दे रहे क्या कारण है सर हाँ स्वयं तो बहुत पीछे चल गए महाराष्ट्र अभी राहुल गांधी जी का नेतृत्व में माननीय आदरणीय शरद पवार जी का नेतृत्व में और आदरणीय उद्धव ठाकरे का नेतृत्व जो महाराष्ट्र विकास अघाड़ी है पे महाराष्ट्र में एक स्टेबल गवर्नमेंट आएगा लोगों का आशीर्वाद से एक स्टेबल गवर्नमेंट आएगा और एक प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट आनी चाहिए प्रोग्रेसिव और पॉलिसी ड्रबल आनी चाहिए स्टेबल प्रोग्रेसिव एंड पॉलिसी ड्रबल स्टेट क्योंकि महाराष्ट्र में वो शक्ति है मुंबई का भारत देश का फाइनेंस फाइनेंशियल कैपिटल है जैसा न्यूयॉर्क और आपका पुणे और औरंगाबाद मैन्युफैक्चरिंग में विशेष पर सेक्टर में। हम लोग कर्नाटका वी आर लीडर्स इन आईटी आईटी कैपिटल ऑफ इंडिया सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया तो ऐसा इसमें मेरा एक विनती है महाराष्ट्र का वापस आना चाहिए एक प्रोग्रेसिव गवर्नमेंट यहाँ पे आना चाहिए और एक कॉन्स्टिट्यूट गवर्नमेंट यहाँ पे आना चाहिए और गरीब लोगों को और किसान लोगों को महिलाओं को युवकों को और पिछड़े वर्ग जो को दलित को, को माइनॉरिटीज को और हमारा मेजर कम्युनिटीज में भी जो गरीब लोग हैं चाहे वो मराठा रहो या लिंगायत हो उस कम्युनिटी में जो गरीब लोगों को ऐसे उन लोगों को हम सपोर्ट करना चाहिए उनको मेन स्ट्रीम में, में लेके आके महाराष्ट्र का महाराष्ट्र नाम में उसका महाराष्ट्र दिक्कत तो वही महाराष्ट्र होना चाहिए उसके लिए हम सब लोग यहाँ पे आके कैंपेन कर रहे हैं वही से आप ही थे बोला ना महालक्ष्मी है महालक्ष्मी है पांच गारंटी ज्यादा है और वो भी पहला ही कैबिनेट में जैसा कर्नाटक में किया है पहला ही कैबिनेट में महाराष्ट्र में हम जारी करेंगे ये हमारा वादा है के माध्यम से हम लोगों को विनती करते हैं महाराष्ट्र विकास आघाड़ी का जो कैंडिडेट्स है यहाँ पे विशेष तौर पर गणपत राव पाटिल और कागल में हमारा जी और सारे जहाँ पर जहाँ पे महाराष्ट्र विकास आघाड़ी का कैंडिडेट्स है में आगे। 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 ये सब लोगों को आशीर्वाद करके महाराष्ट्र को एक प्रगति मार्ग से और एक सोशल एम्पावरमेंट के माध्यम से कांग्रेस पार्टी को महाराष्ट्र विकास तो आघाड़ी को सपोर्ट करके यहां से बहुमत से करीबन 175 सेवेंटी 200 टू सीट से चुनकर लेके आके आशीर्वाद करके एक स्टेबल प्रोग्रेसिव एंड पॉलिसी ड्रबन